पखाळ प्रतिटी ओडियाଙ୍କ परिचय और गर्व। जेते जा खाइले मध्य पखाळ खाइले मन को शांति और तृप्ति मिलता है। जदिओ पखाळ ओडियाଙ୍କ नीतिदिनिया खाद्य किंतु खरा दिने यार चाहिदा बेसी। जय जगन्नाथ संग माने आज आसन देखिबा छुंक पखाळर रेसिपी। छुंक पखाळ पई मैं एठी उषुना भात नैची जोटा कि मोर बासी और सज भात मिसिकरी अछि। आपण चाहिले अरुआ भात रे करि परिबे नचेत फ्रेश भात नले बासी भात रे करि परिबे। ता सहित आज मैं बसा दही आउ तापर एठी लुण मध्य आपण स्वाद अनुसार लुण पकेबे। भृषंग पत्र सुखिला लंका आंब कषिया अदार छेचा किछि नै जेठी 3 इंच आंब कषिया अदा छेचा कंचा लंका सोरिष जीरा। आसंतु एबे स्टार्ट करिबा तार छुंक। एखन मैं सोरिष तेल नहीं सोरिष तेल बगराटा कले ता अधिक टेस्ट लगी थाए। एबे मु ता देरे जीरा और सोरिष पकई नेबी। तेल ताती गलानी देखंतु जीरा सोरिष पकई नेली। लंका रागटा आपण स्वाद अनुसार देवे। लंका पकई सारा पर भृषंग पत्र पकई नेली। आंब कषिया अदा मोर रेडी हो गला छुंकटा। ता भर रस सेकेंड ठंडा हाँ छाड़देवा। एपटे मु बसा दही भात आड कर नेली। तापर स्वाद अनुसार लुण पकई नेबी। लुण पकई सारापर ताकू आपको ठंडा हो आसला आधे पकईदे रेडी हो गला। पखाळ कंसार ही ओडिया को शांति मिलता है और खटिकियार भात हांडी शौकीन होटेल पर्यटन सबुठी पखाळर चाहिदा। एठी आज मु पखाळ छुंक पखाळ सहित रखी चिंगुड़ी मलई छोट कुनी कुनी पियाज बड़ी मिक्सचर गोटे दला दली काकुड़ी आउ खाइबा बहुत टेस्टी बहुत स्वादिया होता। आशा कर आज भिडियोटी आपण मानू निश्चित भाव भल लगी। जब भिडियोटी भल लगी है लाइक शेयर कमेंट्स करंतु। चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करंतु। आउ एमिति छुंक पखाळ बने केते टेस्टी है कमेंट्स निश्चित करंतु। थैंक्स फॉर वाचिंग। पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे। आशा कर आज भिडियोटी आपण मानू निश्चित भाव भल लगी।